हेलो गाइस, आज हम आपको बताने वाले हैं चार्जिंग कनेक्टर कैसे लगाते हैं। मदरबोर्ड में देख सकते हैं ये चार्जिंग कनेक्टर है। सबसे पहले हम इसको यहाँ पर पेस्ट लगा लेंगे, देख सकते हैं, जो कि फ्लक्स भी आप बोल सकते हैं। उसके बाद चार्जिंग कनेक्टर को हमें ऐसे पकड़ना है और यहाँ पे लगाना है। ये होने के बाद विदाउट डोर मशीन हम लोग लगाएंगे। देख सकते हैं गाइस, अभी ये लग चुका है, तो हम इसको टेस्टिंग करके बताएंगे। देख सकते हैं गाइस, फाइनली हमारा सक्सेसफुली चार्जिंग कनेक्टर लग चुका है। धन्यवाद, आगे हमारे साथ बने रहिए। इसी तरह अच्छे वीडियो लेके आएंगे आपके लिए। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए।